चाय की चुस्की लेते हुए प्रकृति की विशालता को निहारना पसंद करते हैं, तो ऊटी वाकई आपके लिए सबसे अच्छी जगह है। इसके अलावा नीलगिरी का जीवमंडल वनस्पतियों और जीवों से समृद्ध है, जो आपको रहस्यमयी जंगलों की गहराई में जाने और जीवन में एक बार मिलने वाले अनुभवों का अनुभव करने का मौका देता है। इसके अलावा आप मेट्टुपालयम से यूटी तक की टॉय ट्रेन की सवारी को मिस नहीं कर सकते, जो भारत में प्रतिदिन चलने वाली एकमात्र मीटर गेज रैक रेलवे है, जो आपको नीलगिरी के मनमोहक दृश्य प्रदान करती है।